लो जी, कैसे हो? ठीक ठाक हो? ये देसी इलाज है। किसी को खांसी हो, चाहे कुछ दिनों से खांसी हो, तो ये हमने 2 प्याज लिए हैं तो, और ये खाली एक गिलास लिया है जिसको हम ढक्कन लगा के रख देंगे। और ये लिए हमने चीनी। अब हम इसके 4 टुकड़े करेंगे, 4-5 टुकड़े इसके करेंगे, 4-5 टुकड़े इसके करके हम इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम 4 चीनी के चम्मच, 4 से 4.5 चम्मच चीनी के इसमें डाल देंगे। हमने 2 प्याज लिए हैं। उसके बाद इसको हम बंद कर देंगे। बंद करके हम रख देंगे। अगले दिन जब हम देखेंगे तो इसमें थोड़ा सा कुछ पानी टाइप सा दिखेगा, थोड़ा बहुत। थोड़ा और वेट करेंगे तो और पानी दिखेगा। तो इस पानी को हम 1 से 2 चम्मच 2 से 3 टाइम ले सकते हैं। सुबह ले लें, फिर दोपहर में ले लें, फिर रात में ले लें। 2 से 3 दिन के अंदर आपकी खांसी में आप देखेंगे गले की खराश और खांसी में आराम आना स्टार्ट हो जाएगा। ये बहुत सरल और सीधा तरीका है। प्याज हैं, देखो। अगर लाल प्याज होंगे तो वो भी चलेंगे, कोई चक्कर नहीं। बहुत अच्छा इलाज है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। इसको हम 4 पीस में काट के, तो इसको मिक्स करके इसको बंद करके हम रख देंगे, ठीक है। तो अभी मैं दिखाता हूँ आपको। मेरा हाथ शायद अभी बिज़ी है, कैमरा। इसके हमने 4 पीस कर लिए। इसके भी हमने, ज़रूरी नहीं है कि 4 पीस ही करने हैं। अब ऐसे कट लगा दें इनमें। कट लगा के इसको हमने इसके अंदर डाल देना है। ठीक है। इसको भी सेम ऐसे ही काट के बहुत अच्छा इलाज है। काट के हम इसके अंदर डाल दिया। तो और 4-4.5 चम्मच हम चीनी डाल देंगे, जिससे 2, कल सुबह मैंने, आज शाम का टाइम है, अभी मैंने डाला है, और सुबह तक ये ठीक हो। सुबह तक इसमें आप देखोगे कि रस नज़र आएगा प्याज का। ऐसे 4 चम्मच डाल दिए, थोड़ी सी चाय और डाल दो। और ये डाल के अभी इसको हम बंद कर देंगे। बंद करके इसको हम रख देंगे। अब जब सुबह देखेंगे तो इसमें रस आएगा। उस रस को हम, जैसे ये छोटा चम्मच है, छोटे चम्मच से 2 चम्मच सुबह ले लेंगे, दोपहर में ले लेंगे और शाम को ले लेंगे। 2 से 3 दिन के अंदर आपको फ़र्क नज़र आएगा। ईज़ी और आसान और सस्ता तरीका। थैंक यू वेरी मच।